पार्टी करने आज इतने सारे पैसे दिए हैं घर वालों ने पार्टी के लिए। तो ये लाइफ ब्रांड बेटा मैं नहीं देता जो तो कमाल के हल्के है ना। देखो कलर चेंजिंग। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो अब तो हमारा गिफ्ट आ चुका है, आज एक और गिफ्ट आएगा। तो पहले चलते हैं तैयार होके आप लोग पार्टी करने। आज इतने सारे पैसे दिए हैं घर वालों ने पार्टी के लिए। तो बिल्लू बदमाश चल दिया कॉलेज के लिए। तो मिलते हैं आपको कॉलेज पहुंचकर। A few moments later. हाँ जी कहाँ गाइस गाड़ी लेने कॉलेज तो गए नहीं, नई कार की बुकिंग करने आ गए। पहले देख लेते हैं मिलेगी नहीं मिलेगी। अभी कैश ऑन डिलीवरी अभी मिल जाएगी तो अभी ले चलेंगे। 1 घंटे बाद कैश लेके पूरा मिलते हैं, देखते हैं गाड़ी दिखाएंगे आपको भी। हाँ सनरूफ तो है इसमें, देख ले भाई अंदर से। उधर से देख लेंगे। ये गाइस ग्रैंड विटारा ये इसका सारा इंटीरियर ये भी ऑटोमेटिक है। अब देखते हैं कौन सी गाड़ी फाइनल करते हैं। ये अच्छी है वैसे तो। कौन सी पसंद है? ये प्रोडक्ट्स वाली ये अच्छी प्रोनेक्स नहीं है, प्रोम्स जो है। भी है बहुत मस्त है। अच्छी है ना? फेवरेट कलर फेवरेट तो है पर वाइट में और अच्छी लगेगी। येलो चेंज हो जाएंगे वाइट के साथ ब्लैक प्योर। ये मेरी कार है। ध्यान कम दे, तेरी कार बिठवा दूँगा गाड़ी में। अभी ब्राउजर ला रहे हो ग्रैंड विटारा का और इसका दोनों का। भाई पानी पी सकते हैं क्या? ये ठंडा तो है। मुँह धोने के लिए रखा है गरम है तो मंगवा रहा हूँ अभी, रुक जाओ। बॉडी कलर ORVM हैंडल हो जाएंगे उसके। इंडिकेटर ORVM पे आ जाएगा। एडजस्टेबल भी है, अंदर से बंद कर सकते हैं खोल सकते हैं इलेक्ट्रॉनिकली। वो नोट 86 का है। उसमें अलग व्हील आ जाएंगी और आपका LED 3 डॉट लाइट हो जाएगी। वो है डेल्टा प्लस, वो है 10,29,981 में है वो आपको डेल्टा प्लस। Two hours later. तुम क्यों आई हो? से बनाने भाई की टेस्ट ड्राइव नई गाड़ी की। मैं नहीं देता, लाइव नहीं देता। अब यही गाड़ी भाई, यही गाड़ी लूँगा और क्या। आगे काट दूंगा, ब्लर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। क्या फ़ायदा ब्लॉग चले नहीं मेरा, जितने भी आते हैं उससे भी कम हो जाए। और क्या गाड़ी पार्किंग में लगा रही हो गाड़ी? ओह माय गॉड, पानी तो आया नहीं आज सप्लाई का। बैग आ गया, कीबोर्ड माउस नहीं देके आओ गाइस। एक और अनबॉक्सिंग डालूंगा ब्लॉग के बाद। 3,000 का पता कितने का मुझे रेट का देख लूँ, बिल तो मेरे पास है गाइस। पापा फालतू खर्चा करते हैं, इसको पता नहीं बैग दिलाने की क्या ज़रूरत थी। मुझे दिलाते नए लैपटॉप के साथ नया बैग। अब गाड़ी पार्क कर रहा हूँ अपनी, मिलते हैं, रेस्ट करेंगे, शाम को पढ़ाने जाना है फिर बच्चों को। ओह माय गॉड गर्मी। कैसा लग रहा है ये रंग बिरंगा पूरा? ये देखो गाइस नया माउस, जब तो कम हल्के हल्के है ना। ये देखो कलर चेंजिंग ड्रैगन लाइट। रात में बनेगा ना। ये देखो ओपन करते हैं। अरे हट जा, ये हमारा नया पीसी। बस पिन मांग रहा है। तो गाइस आज से मैं डाइटिंग पे था। आज तो हमारी मम्मी हेल्दी वाले मोमोज बना रही हैं आटे के, क्योंकि मैं डाइटिंग पे हूँ ना। तो गोभी और आटे के देख लो। हमारी मम्मी हेल्दी काम करती हैं ताकि मैं डाइटिंग में भी खा सकूं। हमारी मम्मी को इनाम दिया जाए। मौसी का फोन आया था। सरता मौसी नहीं, लैपटॉप है वो महल बना दिया और लैपटॉप। हाँ मैं 4 दिन से ये पहन रहा हूँ, गंदी तो होगी। शनिवार एतवार आज सोमवार चौथा तीसरा दिन है गाइस। ब्रदर साहब ये तो विनेगर सोया सॉस रेड सॉस पता नहीं क्या। सोया सॉस कहाँ है गाइस? जलसा पार्टी मोमोज की, हेल्दी आटा मोमोज।
अब हाथ मुँह धो लेते हैं। मैं तो नहा लेता हूँ, नहा के पूजा कर लूँ। ठीक है, देखो मेरे शेर जैसे बाल। तो गाइस खा पी कर एकदम मस्त अब चैन की नींद सोने वाले हैं। आज जिम भी गया था, और जिम की वीडियो नहीं डाली, वो बात अलग है। ये देखो पड़ा। और मिलते हैं डेली की तरह कल सुबह एक नए व्लॉग में। अभी के लिए बाय बाय गुल्लू बदमाश। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।